काम हो चुका है और ड्राइवर साहब से जानते हैं कि क्या इनको क्या प्रॉब्लम हो रहा था। क्या प्रॉब्लम हो रहा था? हमरा तो प्रॉब्लम, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। वो कल मिस्त्री मेरा आया, एक मिस्त्री आया था, बोला भैया लैपटॉप मिस्त्री को बुलाए, उसको बुलाया, वो भी नहीं कुछ पार कर पाया। तो दोस्तों वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो आज हम लोग जाने वाले हैं गाड़ी चेक करने। उसमें क्या प्रॉब्लम है? उसमें गाड़ी अभी स्टार्ट नहीं हो रहा है, 2 दिन से फंसा हुआ हूँ। 2 दिन से गाड़ी फंसा हुआ है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो हम लोग जाके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये बात बताते हैं आप लोगों को क्या है। बाकी आप लोग बने रहिए आज ब्लॉग। कहाँ पे है गाड़ी? कहाँ पे है, कुछ पता है? यही भीड़ में खड़ा है कहीं। तो इसी भीड़ में कहीं पे खड़ा है गाड़ी। बहुत बड़ी लाइन है। माइन से अक्सर यहाँ पे भीड़ हुआ करता है। कहाँ पे है भैया? अरे तो हम भी तो वहीं बाइक लेके खड़ा है, आप कहाँ पे हैं? और आगे आए? कितना आगे? गाड़ी नंबर कुछ देखिए हम कहाँ खड़े हैं? ठीक है। तो हम लोगों का ड्राइवर से बात हो चुका है और हम लोग चलते हैं फिर अभी गाड़ी के पास। ड्राइवर बोल रहा है कि हम रोड पे ही खड़े हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है गाड़ी। हेलो।
तो काम हो गया है और हम लोग निकल रहे हैं। और बहुत कंजेस्टेड जगह था, बॉडी गाड़ी बहुत कचरा होता है, एकदम अंदर घुसने का मन नहीं करता, एकदम छोटा छोटा जगह, हाथ घुसता नहीं है। तो ये काम हमारे भाई किए तो पूछते क्या क्या प्रॉब्लम हुआ आपको? बहुत दिक्कत हुआ वायरिंग बाहर निकालने में, और उसका वायरिंग दिक्कत था आगे पॉपुलर से लेके एसीएम तक में। चलते चलते गाड़ी बंद हो जा रहा था और बाकी काम हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत भी हुआ नहीं वैसे, ठीक है। का यहाँ पे भीड़ बहुत रहता है, काफी जाम भी लगता है यहाँ पे। यहाँ देख रहे हैं बाइक निकलने की जगह नहीं है, ठीक है। और ड्राइवर लोग हंस रहे हैं वीडियो में। हाँ, ड्राइवर लोग हंस रहे हैं, मेरी नाकामियों पे हंस रहे हैं ये ड्राइवर, ठीक है। एक दिन कामयाब होके दिखाऊंगा। कामयाब हो जाएंगे उस दिन ड्राइवर लोग खुद आएंगे। तो चलते हैं, अभी नाश्ता हम लोग किए नहीं है, अभी हम लोग नाश्ता करेंगे, उसके बाद घर के लिए निकलेंगे, ठीक है। क्या घर में नाश्ता नहीं करेगा? काम हो चुका है और ड्राइवर साहब से जानते हैं कि क्या इनको क्या प्रॉब्लम हो रहा था। क्या प्रॉब्लम हो रहा था? हमरा तो प्रॉब्लम, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। वो कल मिस्त्री मेरा आया, एक मिस्त्री आया था, बोला भैया लैपटॉप मिस्त्री को बुलाए, उसको बुलाया, वो भी नहीं कुछ पार्क कर पाया। तो वो बोला आपको सब वाटर का ही चेंज कर दीजिए, तो आपको ये चेंज करना होगा, वो सब वो भी सब चेंज करवाए, फिर भी स्टार्ट नहीं हुआ। अच्छा। उसके बाद में आपका नंबर दिए, ओह, हाँ, आपका नंबर देने के बाद में आपको फ़ोन किए, फ़ोन करने के बाद में आप बोले कि ठीक हम सुबह में आके देख लेंगे। ठीक। हाँ, अभी गाड़ी आप स्टार्ट कर दिए। ठीक। और कोई प्रॉब्लम? प्रॉब्लम है स्टार्ट नहीं हो रहा था, ये ज़्यादा प्रॉब्लम यही था। तीसरा दिन से हम तो पड़ा हुआ है यहाँ पे गाड़ियों का। ठीक है, बाकी कोई भी दिक्कत होगा बताइएगा, नंबर आपको दे दिए हैं, कॉल कीजिएगा, ठीक है। चलिए ठीक। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब बाकी देखते हैं, अगर और कोई गाड़ी होगा तो फिर उसके बाद फिर बताते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, ठीक है।